क़यामत के रोज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वही लोग होंगे जो ये कलमा पढ़ेंगे। सुने ज़रा, अगर आप अल्लाह पाक से मिलना नहीं चाहते तो इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं, और जो लोग मिलना चाहते हैं वो सुने। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक शख्स ने एक ऐसा कलमा कहा जो बहुत छोटा है, लेकिन फरिश्ते परेशान हो गए। फरिश्तों को समझ में नहीं आ रहा था कि इसका कितना अजर लिखें, तो उन्होंने अल्लाह पाक से अर्ज किया कि आपके बंदे ने एक ऐसा कलमा कहा है कि हम नहीं जानते हैं कि हम उसका कितना सवाब लिखें। अल्लाह